الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى وقال النبي صلى الله عليه وسلم الإيمان يزيد وينقص وكما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم معزز عزیز دوستوں بزرگوں اللہ رب العزت کا بہت بڑا فضل اور کرم اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم تمام کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور اللہ تعالیٰ کا مزید احسان اور کرم اللہ تعالیٰ نے ہم تمام کو فطرت اسلام پر پیدا کیا اس پر باقی رکھا اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائیں کہ اللہ موت کے آخری سانس تک اللہ ہمارے ایمان کو سلامت رکھے اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے اور اللہ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے میرے محترم عزیز دوستوں ہمارا یہاں جمع ہونے کا مقصد یہاں دین کی جو باتیں ہو رہی ہیں ان دین کی باتوں کے ذریعے سے ہماری زندگی کے اندر اللہ کے احکامات اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کیسے ہماری زندگی کے اندر آ جائے یعنی جو دین حضور لے کر آئے تھے وہ دین ہماری زندگی میں پورا کامل اور مکمل ہو جائے خلاصہ یہ ہے کہ ہم دنیا میں اس طریقے سے چلیں کہ ہمارا اللہ ہم سے راضی ہو جائے دنیا سے اس حال میں نہ جائیں کہ جس سے ہم دنیا سے جا رہے ہوں اور ہمارا اللہ ہم سے ناراض ہو کامیاب بندہ وہ ہے جو دنیا کی زندگی میں اللہ کے حکموں پر اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر زندگی گزارتے ہوئے اپنے اللہ کو راضی کرتے ہوئے دنیا سے چلا گیا ناکام بندہ وہ ہے کہ دنیا کے خواہشات میں پڑ کر دنیا کے جھمیلوں میں دنیا کے فتنوں میں پڑ کر آدمی غافل بن گیا تو دنیا بھی خسارہ ہے آخرت بھی خسارہ ہے مختصر بات یہ ہے جانا سب کو ہے رہنے کوئی آیا نہیں ہر ایک آدمی کو جانا ہے جتنے بھی آئے آدم علیہ السلام سے لے کر اور قیامت تک جتنے بھی آئیں گے سب پر موت ہے ایسا نہیں ہے کہ آدمی بچے گا سب کو جانا ہے مگر جانے سے پہلے ایک کام وہ ہے کہ جو آدمی آخرت کی جو زندگی ہے کبھی ختم ہونے والی زندگی اس کی کیا تیاری کی یہ اللہ کے راستے میں تین تین دن چالیس دن چار مہینے مقامی کام گشت یہ ساری چیزیں اس لیے کرائی جاتی ہیں کہ تاکہ ہم اعمال پر جمے رہے ہماری زندگی میں دین باقی رہے کیونکہ میں اور آپ جس زمانے میں گزر رہے ہیں یہ کوئی معمولی زمانہ نہیں ہے یہ ایسا زمانہ ہے جس میں آدمی کو قدم اٹھائے تو بھی سوچ کر اٹھانا پڑے گا کہ میں اس قدم پر کیا میرے ساتھ معاملہ ہوگا پتہ نہیں میں کس رخ پر چلا جاؤں گا کیونکہ قیامت کے جتنے بھی نشانیاں علامات جو ظاہر ہونے والے ہیں اور اللہ کے نبی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیان کیا ہے
वो सारी की सारी बातों में अक्सर बातें सामने आ गई, अक्सर बातें सामने आ गई। आपको मिसाल से समझाना चाहता हूं, आग लगी आपके घर पर, बुझाओगे छोड़ोगे? आदमी बुझा जाएगा, आग लग गई है, घर जल जाएगा, चीजें जल जाएंगी, सामान जलेंगे, कपड़े जलेंगे, जान तक गंवाना पड़ेगा। आदमी क्या करेगा? घर को बुझाने की पानी डालेगा, मिट्टी डालेगा, सारी चीजें करेगा, करता नहीं करता कि ताकि मेरा घर आफियत से रहे। आदमी के घर पर आग लग गई उसे एहसास है, मगर आदमी को आज जहन्नम का एहसास नहीं है, उसे खबर की जिंदगी का एहसास नहीं है कि मेरे साथ क्या मामला किया जाएगा। हजरत ज़ैनुल आबिदीन रहमतुल्लाह ताला अलैह बहुत बड़े अहलुल्लाह में से है और हुजूर की तो निस्बत लगी है अहले बैत में से, और इतना उनकी सीरत में लिखा है कि 14 साल की उम्र से लेकर अपनी मौत तक कभी मुस्कुराया नहीं, 14 साल की उम्र से लेकर अपनी मौत तक कभी उन्होंने मुस्कुराया नहीं, क्योंकि कर्बला के मैदान में उन्होंने देखा था अपने खानदान के गर्दनों को कटे हुए। हालांकि जब जा रहा था काफिला कूफा से गलियों से, तो लोग नेजों में लगाए थे हुजूर के खानदान को, गर्दनें काट कर नेजों में लगाकर जा रहे थे रास्तों पर, तो अपनी फूफी से कहा, हजरत ज़ैनब थी फूफी, तो हजरत ज़ैनुल आबिदीन रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने अपनी फूफी से कहा फूफी इनसे कह दो कि मेरे बाप के सर को मेरे गोद में दे दे, क्या मंजर होगा अगर कोई जवानी में मर जाए, उसके छोटे छोटे बच्चे हो और बाप के सामने वो बच्चे रो रहे हो तो सख्त दिल भी रो देता है, अरे छोटे बच्चे हैं रो रहे हैं। अब वो हाल जो देखा है हजरत ज़ैनुल आबिदीन रहमतुल्लाह अलैह ने, तो अपनी फूफी से कहा कि वो अब्बा की गर्दन को मेरे गोद में दे दे। अल्लाह और कहते कभी ठंडा पानी नहीं पिया पूरी 14 साल की उम्र से लेकर अपनी मौत तक आपने कभी ठंडा पानी नहीं पिया। और मदीने से बाहर उन्होंने खीमा लगाया था और वहां पर बड़ी इबादत किया करते थे। एक मरतबा शिमर आया, दौड़ते दौड़ते भगा रहे थे उसे, बचने के लिए मदीने का रुख किया और आ गया हजरत ज़ैनुल आबिदीन के खीमे में, बाहर था तो हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को शहीद करने में वो भी उसका भी बड़ा हाथ था शिवर का, वो अंदर दाखिल हो गया, कहने लगा प्यास लगी है, होंठ हलक में कांटे चुभ रहे हैं, थोड़ा सा पानी पिला दो। हजरत ज़ैनुल आबिदीन ने यूं देखा तो शिवर था, हजरत ज़ैनुल आबिदीन ने पलट कर उन्होंने यूं देखा तो कहा शिवर सामने था, तो कहने लगे हजरत ने फौरन प्याले में पानी दिया तो देखकर उसने कहा तू जानता है मैं कौन हूँ, मैं हुजूर के घराने का बच्चा हूँ, हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला का बेटा हूँ। तो कहने लगे हमने तेरे बाप को पानी नहीं दिया, तू पानी दे रहा है, तो हमारे हजरत ज़ैनुल आबिदीन ने फरमाया मेरे नाना ने ये सबक सिखाया है कि दुश्मन भी आ जाए तो इकराम करो, दुश्मन भी आ जाए तो क्या करो इकराम करो। हम पानी रोकने वाले नहीं पिलाने वाले हैं, हम पानी रोकने वाले नहीं बल्कि हम पानी पिलाने वाले हैं। क्या अजीब बात हजरत ज़ैनुल, तो हजरत ज़ैनुल आबिदीन रहमतुल्लाह अलैह घर में नमाज पढ़ रहे थे, आग लग गई। मैं समझाने के लिए इतनी बात अर्ज कर दी, यानी तखवे का आलम और हजरत की ऐसी बेनियाजी, हजरत की ऐसी सखावत गुरबा पर, यतीमों पर, बेवाओं पर, और इबादत का हाल तो ऐसा कि बैतुल्लाह में जब सर झुकाते ना तो दाढ़ी भीग जाती आंसुओं से, अल्लाह बचा ले तू, अल्लाह माफ कर दे तू। हालांकि बड़ी शख्सियत, आग लग गई
अब अल्लाह वालों का घर है तो कौन आदमी नहीं करेगा, दौड़ लगाए पूरा मोहल्ला, किसी ने पानी से, किसी ने आग, किसी ने मिट्टी से, किसी ने कपड़ों से आग बुझाई, और सारी आग बुझाकर उन्होंने हजरत के दरवाजा खोल के दाखिल हुए तो देखा हजरत सलाम फेर रहे थे। तो अब जैसे ही सलाम फेरा तो लोगों ने कहा इतनी आग लगी, इतनी आग लगी, आप देख रहे आपको पता नहीं चला। तो हजरत मुस्कुराए, कहने लगे बड़ा जी जुमला कहा हजरत ने, कौन सी आग की बात कर रहे हो, मैं तो उस आग के बुझाने में लगा हूं जिसको मिट्टी भी नहीं बुझाएगी, जिसको क्या नहीं बुझाएगी। मैं आपको समझाने के लिए अर्ज कर रहा हूँ, अल्लाह मुझे भी समझाए, आपको भी समझाए, मैं भी मोहताज हूँ, आप भी मोहताज है। हजरत जिल्ला बिदीन ने फरमाया उस आग की भी आग के एतबार से खड़ा हूं जो मिट्टी से नहीं बुझेगी, पानी से नहीं बुझेगी, लोगों के बुझाने पर वो आग नहीं बुझेगी, वो तो जहन्नम की आग है। उलमा ने लिखा है जहन्नम में से एक आदमी वो निकाल कर बाहर बिठा दिया जाए, उसके सामने 1,00,000 का मजमुआ हो, वो सांस लेता है तो उसकी सांस लेने की वजह से 1,00,000 का मजमुआ जल के खाक हो जाता है। वाह, इतनी बड़ी जहन्नम, अल्लाह अल्लाह हम तमाम की हिफाजत फरमाए। इसीलिए तो जहन्नम का तस्कीरा कुरान में अल्लाह ने किया, जन्नत का तस्कीरा अल्लाह ने कुरान में किया। जन्नत दिखाई तो आस दिलाई अल्लाह ने, देखो जन्नत की ये नियामतें, जन्नत की ये सारी चीजें, आस दिलाई देखो आओ इस तरफ जहन्नम खौफ। इसलिए हजरत उमर खड़े होते ना आखिरी सब तक रोने की आवाज सुनाई देती, जहन्नम की आयत आ जाती। हमने आज दीन ना होने की वजह से जहन्नम को भी हल्का समझा। दीन ना होने की वजह से हमने खबर को हल्का लिया, हमने सवाल और जवाब को हल्का लिया। फरमाते हैं कि जब मलकुल मौत दरवाजे पर आते हैं किसी की रूह निकालने के लिए, उस मौत का फरिश्ता रूह निकालते वक्त उसके सराहने जाकर उसकी रूह निकालता है, तो लोग आ जाते हैं ना, कोई बाप बच्चा आता है, बाप को लिपट जाता है, बाप चला गया, बीवी कहती है शौहर चला गया, माँ कहती है बेटा चला गया, बाप कहता है बेटा चला गया, बेटा कहता है बाप चला गया, बेटा कहता है माँ चली गई। अब रोना शुरू करते हैं, आदमी की फितरत है कि कुछ ना कुछ आदमी अपने बाप को सीने से लगा कर रोता है। तो फरिश्ता जैसे ही रूह निकालता है ना तो फौरन नहीं जाता, खड़ा रहता है, वो रोने वालों को देख कर आवाज देकर कहता है वो रोने वालों क्यों रो रहे हो, फरमाते बार बार मुझे इस घर को आना है, आज इसकी कल इसकी बीवी की बारी। अरे मैंने इसकी जिंदगी को कहां छीना, ये खाना खा चुके हैं, ये जिंदगी गुजार चुके हैं, ये सब कर चुके हैं, मुझे तो बार बार यहाँ पर आना है, और तुम कह रहे हो कि रोते हुए बैठे हो। लिखा है उलमा इकराम ने कि अगर उस फरिश्ते की बात कानों में हकीकत के साथ उतर जाए तो मुर्दे को भूल कर अपनी फिक्र में लग जाएगा। आगे का जुमला जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं, गौर से सुने मेरी बात, मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ। हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं उस फरिश्ते की आवाज को सुन ले तो आदमी के अंदर ये बात पैदा होगी कि काश अल्लाह मुझे इंसान ना बनाता, काश मुझे अल्लाह इंसान ना बनाता। जितनी नियामतें हमें दी हैं वो नियामतें ऐसे नहीं है कि अल्लाह ने दे दिया कि जैसे चाहे जिंदगी तुम गुजार लो। जितनी नियामतें दी हैं इतने सवाल, जितनी नियामतें दी हैं उतना हिसाब। ऐसा नहीं है कि अल्लाह ताला ने कुरान में कहा लकद खलकना लिंसान फी अहसनी तकवीम कि मैंने इंसान को बेहतरीन अंदाज से पैदा कर दिया, ना मैंने पैदा किया बेहतरीन अंदाज से, कसमें खाई इतनी बड़ी नियामत हजरत इंसान बनाया और ऐसी नियामतें अल्लाह तबारक व तआला ने दी हैं, और फिर अल्लाह तबारक व तआला कल आखिरत के अंदर उसका हिसाब लेगा।
मैं ये बातें इसलिए आज कर रहा हूं कि आज हमारे अंदर एहसास निकल गया, नमाज छोड़ दी, एहसास नहीं है मैंने छोड़ दी नमाज, कुरान वाली जिंदगी निकल गई, एहसास नहीं है। क्या नहीं है? एहसास नहीं है, एहसास मर गए हमारा। जैसे आपको मिसाल समझो, नहीं जैसा जिस्म के ऊपर फालिज हो जाता है, लकवा हमारे जमाने में बोलते हैं, लकवा मार देता है, उसमें सुई चुभाओ महसूस नहीं, उसमें सुई चुभाओ दर्द नहीं, क्या हो जाता है? वो जिस्म बेजान हो जाता है। आज ईमान की कमजोरी ने हमें बेजान बना दिया। कितना बड़ा तबका है उम्मत का, मस्जिदों से दूर, नमाज से दूर, इल्म से दूर, अल्लाह के जिक्र से दूर, ईमान। मैं तो आज कर रहा हूं ना, असल ये अल्लाह के रास्ते में जो निकाल कर, अल्लाह के रास्ते में जो तीन तीन दिन, चालीस दिन, चार चार महीने, ये तरबियत है, इस्लाह वाला रास्ता है। इसमें निकाल कर एहसास, एहसास जब पैदा हो जाता है ना दिल के अंदर, अल्लाह की कसम खाकर यहाँ कह रहा हूं मैं, फिर ईमान में हलावत नसीब होगी, फिर नमाज में जान होगी, फिर हलाल हराम की तमीज उम्मत में पैदा होगी, फिर अल्लाह का ध्यान वाला जिक्र आएगा, आदमी अल्लाह को याद करने वाला बनेगा, हर हाल में कहेगा मेरा रब। हज़रत हाजिरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, अभी ये ज़िलक़ादा है, हज के अय्याम है, शव्वाल ज़िलक़ादा ज़िलहज्जा, हज के अय्याम है, हज़रत हाजिरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है कि ले जाकर मक्के की ऐसी वादी जहाँ कोई इंसान नहीं, कोई आबादी नहीं, पहाड़ों से घिरी हुई, जबले काबा, जबले अबी कुबैस, जबले सफा मरवा, ये सारे पहाड़ों से घिरा हुआ मक्का हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम छोड़ के जा रहे हैं, और जाते जाते फरमाते हैं कि अल्लाह ने कहा बात भी नहीं करना, बात भी नहीं की, और आगे निकल गए तो दामन पकड़ के हजरत हाजिरा ने फरमाया कहाँ छोड़ के जा रहे हो, तो फरमाते खामोश रह गए, जवाब नहीं दिया। फिर हजरत हाजिरा ने पूछा अल्लाह के हुक्म से छोड़ के जा रहे, इशारे से कहा हाँ अल्लाह के हुक्म से छोड़ के जा रहे, एक ही जुमला निकला हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, अल्लाह मेरे लिए काफी है। ये है असल जिंदगी, ये है असल जज्बात। बनना कोई कमाल की बात नहीं है, असल चीज ये है कि आदमी के अंदर एहसास पैदा हो जाए बहैसियत मुसलमान के, कि कहते हैं मुसलमान किसे, आदमी के अंदर एहसास होना चाहिए हर हाल में करने वाली जात अल्लाह की। एक सहाबी है फरमाते अल्लाह के नबी सरकार दो आलम, मैं अर्ज कर रहा हूँ, अल्लाह के नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे थे, जमात जा रही थी, तो हुजूर ने आपको सबको जमा किया, और आप उस जमाना कहत का जमाना था, फसलें ऐसी खजूर की नहीं हुई, तो हुजूर के पास जो खजूरें आई थी बड़ी मुख्तसर खजूरें थी, अल्लाह के नबी ने थोड़ा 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 करके जो है ना खजूरें दी। मैं ईमान समझाना चाह रहा हूँ, थोड़ी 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 खजूरें सहाबा सहाबा को दी। एक सहाबी थे हजरत हुरैद रज़ी अल्लाह तआला, पीछे खड़े थे, तो हजरत हुरैद जैसे ही पीछे खड़े हुए थे, वो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने नहीं आए थे, बिल्कुल पीछे थे, हुजूर की नजरें नहीं गई, तो अल्लाह के नबी सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां देखकर वापस आ गए। अब इन्होंने पूछा भी नहीं, कदम घर से निकल गए थे अल्लाह के रास्ते में। और हमारे यहाँ भी उसूल है, काम नहजे नबूवत वाला काम है, जिसमें कहा जाता है ना दिल का सवाल है ना जबान का सवाल है, बोलते नहीं बोलते, ना दिल का सवाल ना जबान का, ना जबान से कोई सवाल अल्लाह के रास्ते में, ना दिल का कोई सवाल अल्लाह के रास्ते में। हुजूर दिए नहीं, मैं पूछूं क्यों, चले गए अल्लाह के रास्ते में, ना इनके पास सोचा नहीं है। सहाबा की जमात रात में निकली, अक्सर असफार जो होते थे वो सहाबा के रात में होते थे, जानवरों के साथ चलते थे, क्योंकि दिन में धूप होती थी, तो इसलिए सब जो सफर होता था सहाबा इकराम का वो रात में होता था। अल्लाह अकबर, तो सहाबा इकराम की जमातें निकली रात में, सूरज निकला, अब सबने अपने अपने तोशे खोले, अब जिससे किसी के पास चार खजूरें, किसी के पास तीन खजूरें,
उसका खजूरों से खाने लगे। अब बाजूने वाले ने कहा तुम खाओ, कहने लगे इतने खजूरे हैं कि तुम्हारा पेट नहीं भरेगा, मैं ले लू तो मेरा क्या पेट भरेगा। अब हमारे लगे तुम खाओ, अब तुम क्या करोगे, कहा मैं तुम खाओ। अब ये कहने लगे सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर। ये जुमले सहाबी के हदीस में है, हयात सहाबा में ये जुमले थे सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर। फरमाते हजरत जिब्रील आ गए हुजूर के पास, कहने लगे या रसूल अल्लाह आपने हजरत हुरैत को तोशा नहीं दिया। कहा मेरी नजर नहीं गई। क्या बात है, कहा वो अल्लाह को पुकार रहा है जिससे अल्लाह का अर्श हिल रहा है। ईमान की सतह समझाना चाह रहा हूं मैं आपको, एहसास मर जाता है ना तो इंसान जानवर हो जाता है, एहसास मर जाता है ना तो जानवर से भी बदतर इंसान हो जाता है। हजरत हुरैत ने क्या अजीब जुमला कहा कि हजरत जिब्रील ने कहा या रसूल अल्लाह उसके अल्फाज अल्लाह का अर्श हिल रहा है, तो क्या हुआ। कहा अल्लाह पूछ रहे आप तोशा दोगे या अल्लाह उतारे। सारी दुनिया चीख रही है, कुछ नहीं हो रहा है, सारा आलम परेशान है, वो सदाएं सरों तक भी नहीं जा रही है। क्यों, जिंदगी में दीन नहीं है, एहसास मर चुका। अगर दोस्तों इसलिए मौलाना साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे 313 वाला ईमान भी अगर आज दुनिया में आ जाए ना, वो अगर मैदान में आ जाए अल्लाह अपनी मदद को जैसे सहाबा के जमाने में फरिश्तों को उतारा, वो अल्लाह आज भी उतारेगा, आज भी उतारेगा। हमारे मौलाना असलम साहब मुफ्ती असलम साहब अल्लाह उनकी उम्र में बरकत अता फरमाए, हजरत ने एक जोड़ के अंदर बड़ी अजीब बात कही थी कि भाई हमारे आमाल ऐसे हो गए कि अल्लाह के घर का तवाफ फूक गया। हमारे गुनाह ऐसे अल्लाह की मदद है खत्म, बेतुल्लाह का तवाफ रुका कि ये आंख ये कान। उसकी चार दीवारी बैतुल्लाह की, हमारी जमात गई थी, मैं आपको सुना रहा हूं, हमारी जमात गई थी, बोलना नहीं है मगर फिर भी बात आ गई है, मैं आपके सामने अर्ज कर रहा हूं। उसे हमारे मंडिया के मुफ्ती रिजवान साहब हमारे जिम्मेदार थे, मुफ्ती रिजवान साहब मंडिया के, तो कहते उनकी हमारी जमात थी, उसमें हमारे आज माशाल्लाह जो गोदरा के जिम्मेदार हैं अहमद हुसैन साहब, मौलाना अहमद हुसैन, वो भी हमारी जमात में थे। तो बड़ा बंजर इलाका नेपाल के पास हमारी जमात थी, नेपाल का बंजर इलाका, बहुत बंजर इलाका। हम लोग जब गए ना तो स्टेशन से उतर कर क्वार्टर्स जैसे होते ना, पुलिसों के क्वार्टर्स एक ही जैसे क्वार्टर्स जैसे होते ना, ऐसे पूरे क्वार्टर्स थे, क्वार्टर्स के जैसे हम समझे कि शायद ये कोई क्वार्टर्स सिंगा। तो वहां देखा पुलिस भी है, आदमियां भी हैं, औरतें भी हैं, पान के दुकानें भी हैं, सब है। तो मैं जाते जाते पूछने लगा ये क्या है, तो कहने लगे अभी हजरत जल्दी चलिए यहाँ से चलिए, हमें लेकर बस अड्डा चले गए, बस अड्डा होता है वहां पर, बस अड्डे पे लेके चले गए। तो उन्होंने कहा ये सारे का सारा जिना का अड्डा है, 2.5 किलोमीटर था। अब हम समझे हमारे हम उतना हमारे अंदर ये नहीं था, तो हम आगे गुजर गए, अरे चलो आगे गुजर गए। तो वो जो रहबर कर रहे थे ना, उन्होंने कहा इसमें जानते हो कितनी मुसलमान बच्चियां बिकती हैं, दुआ करें अल्लाह ताला जो है यहां हमें मेहनत का मैदान मिले। उन्होंने कहा और हम जब वहां गए ना, अल्लाह अकबर, मैं हमें पता नहीं था दावत के काम में हम चल रहे थे, हमें क्या ये समझ में नहीं, उस वक्त समझ में आया कि वाकई बेदीनी क्या है। अल्लाह अकबर, एक मस्जिद गए 8 साल से बंद पड़ी थी, कितने साल से, 8 साल
70 घर थे, कितने घर थे? 70 मुसलमानों के घर 8 साल से बंद। हम गांव में गए, जाकर मेहनत की तो उन्होंने कहा हम डरते हैं मस्जिद जाने के लिए। पूछा क्यों? मस्जिद में खबीस है। कैसे? का रात भर रोता है, उसलिए हम कोई नहीं जाते। आप कितने दिन से नहीं जा रहे? गांव में लड़ी हुई, मस्जिद में हम नहीं जाना छोड़ दिए। मस्जिद तुम्हारी मेरी, तो एक हफ्ता बंद किए, उसके बाद से मस्जिद में ये आए तो डर के कोई नहीं जा रहे। अब पता नहीं उनकी नमाजों का भी हाल नहीं, जुमा भी नहीं, ईद भी नहीं, सारी चीजें भी नहीं। मशवरा किया हमारी जमात ने। तो जमात ने जैसे ही मशवरा किया तो मशवरा करके वो जमात जब माशाल्लाह पहुंची वहां पर, हमने सारी मस्जिद खोली तो पूरी मस्जिद टेंट्स लगी थी। वो छोटे छोटे टेंट्स आते हैं, वो पूरी पूरी मस्जिद टेंट लगी हुई थी और उस पर जो है मस्जिदों के भी तो टेंट्स में फोटोस वगैरह भी थे। तो हमने पूरे जाले साफ किए पूरी की, जोहर की अजान जो है ना हमने दी। तो फिर माशाल्लाह हमारे मुफ्ती साहब ने नमाज जोहर अदा फरमाई, फिर असर पढ़े, फिर मगरिब पढ़े, फिर ईशा पढ़े। ईशा के बाद अब साथी घबरा गए, हमारे साथ जो साथी होते हैं ना वो क्या करें, आराम करने के लिए घबरा गए, नहीं हमें बाहर। तो फिर हम लोग किसी वो गाय वगैरह बांधती ना वो जगह साफ किए और वहां पर जाकर अपने बिस्तर डालकर जिक्रों में बैठ गए, दुआओं में लग गए। तो कहते हैं कि उस रात मस्जिद रोई नहीं। ये हम अपनी जमात का किस्सा सुना। फिर तीन दिन बहे तो कहते ना मस्जिद रोई, तो बताओ बैतुल्ला कितना रोया होगा। ये अपने सुनाना नहीं था क्योंकि हमारे बड़े मना फरमाते हैं, मगर मैं आपको समझाने के लिए अर्ज कर दिया कि भाई इस तरीके की ये चीजें। तो मैं अर्ज कर रहा था मेरे मोहतरम अजीज दोस्तों, कि आदमी के अंदर एहसास मिल गया। देखो एक सहाबी थे जिनका किसी हदीस में नाम नहीं मिलता, हजरत हुरैद का नाम नहीं मिलता। जबान के अल्फाज अर्श को हिला देना, अल्लाह कह रहे आप देंगे या अल्लाह भेजे? हुजूर ने कहा नहीं मैं भेजूंगा। हुजूर ने तोशा तैयार किया, सहाबी को तैयार किया, तेज रफ्तार घोड़े दिए जाओ। तो फिर हुजूर ने तोशा देते देते फरमाते हैं कि वो सहाबी से कहा जाओ मैं हुरैद को मेरा सलाम कहना और कहना के देने में हो गई, इस नबी से गलती हुई हो तो माफी की दरख्वास्त है अल्लाह। आप तो रहमतुल्लिल आलमीन थे, वो सहाबी आए तेज रफ्तार बैठे हुए थे, रात का सफर दिन सारा आराम। तो गए खजूरें दी तो कहने लगे ओहो मेरी भूख का पता किसने दिया। अब ये पूछ रहे ना मेरे भूख का पता किसने दिया। कहा हुरे क्या कह रहा है तू? सुभान अल्लाह कहता है तो अर्श हिल रहा है। मैं इसलिए अर्ज कर रहा हूं, आज हमारी नजरियात बदल गए, हमारी सोच बदल गई, हमारी फिक्रें बदल गई, हमारी जिंदगियां ख्वाहिशात पर आ गई, हमारी जिंदगियां रब वाली जिंदगी पर नहीं आई, सुन्नत वाली जिंदगी पर हमारी जिंदगियां नहीं आई। कहने के अर्श रहा है, हुजूर के पास जिब्रील आए। क्या अल्लाह अकबर, अपना चेहरा आसमान की तरफ किया, कहने लगे अल्लाह तू मुझे याद कर रहा है। गांधी के जुमले सुनिए हदीस से, अल्लाह तू मुझे याद कर रहा है, इस हुरैद को तौफीक दे के जमीन पर तुझे याद कर। आजीजी इनकी सारी तवाज़ो नरमी, आ जाता है तो हमसे बड़ा कोई नहीं, चला जाता है तो उसी अल्लाह की शिकवे शिकायतें। हजरत अल्लामा शिबली ने बड़ा अजीब जुमला कहा है, फरमाते हैं कि शिबली, अल्लाह ने इल्हाम फरमाया हजरत शिबली पर, हजरत शिबली से अल्लाह ताला ने इल्हाम फरमाया, कहने लगे शिबली मेरे बंदे लोगों के सामने मेरी शिकायतें करते हैं, मेरे बंदे लोगों के सामने मेरी शिकायतें करते हैं, कभी फरिश्तों के मजमे में मैंने अपने बंदों की शिकायतें नहीं छुपा। अल्लाह
या अय्युहल इंसान मा गर्रक बिरब्बिकल करीम। अल्लाह ताला क्या अजीब बात अर्ज करते हैं, कहां दौड़ रहे हो तुम, कहां दौड़ रहे हो तुम, अल्लाह अकबर, क्या अजीब बात। तो कहने लगे अल्लाह के नबी ने माफी मांगी है, कहने लगे फिदा का अभी वो उम्मी, मेरे माँ बाप मेरे नबी पर फिदा, मेरे नबी उससे यूं कहा, मैं आज कर रहा हूं कि कहते हैं आदमी के अंदर एक मजा आएगा, इसीलिए कहते हैं ना एहसास दिलाने के लिए अल्लाह के रास्ते में निकाला जाता है, वरना मुर्दा बन के पड़े हुए हम लोग, मुर्दा बन के पड़े हुए। देखिए मैं आपको, मैं कहीं और कोई बयान के लिए नहीं आया हूं, मैं आपके सामने मुजाकरा है, आप हजरत के सामने मुजाकरा करने बैठा हूं, बयान के लिए नहीं आया मैं आपके सामने, किसी उनवान पर आपके सामने बयान कर दूं, मुजाकरे के तौर पर मैं आप कर दूं। एक बच्चा आया 40 दिन वक्त लगाकर आया, मैं हाथ में पकड़ा, हमारे अब्दुल गनी साहब सुन रहे थे उसकी कारगुजारी, कहने लगा 40 दिन रोया हूं। पूछा क्यों रोया, कहा बाप पर हाथ उठाया हूं, जाकर माफी मांगूंगा, आया नहीं आया एहसास। अब जाकर मेरे अब्बा को भी अल्लाह के रास्ते में निकालूंगा, गुस्से में मार दिया, बाप पी के आया था, गुस्से में मार दिया। दुरूद शरीफ पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद। क्या अजीब अजीब कारगुजारी सुनाई उस बच्चे ने, बाप मुझे अब पता चला, माँ मुझे अब पता चली। आज सही बताऊं मैं, हमारे अंदर दीन क्या है, किसे कहा जाता है दीन, हमें उसका कोई पता भी नहीं है। बाप का क्या दर्जा है, माँ का क्या दर्जा है, भाई का क्या दर्जा है, बहन का क्या दर्जा है, हमारे खाला का क्या दर्जा है। अखलाक तो इतने गिरे हुए, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए, कौन सो दूर तक चले गए हम लोग। इसके लिए कहते हैं अल्लाह के रास्ते में निकाल कर मेहनतें कराई जाती है कि वो सारा दीन जो हुजूर लेकर आए वो हमारी जिंदगी में 100% कैसे आ जाए, वो 100% कैसे आ जाए। अल्लाह अकबर। एक अल्लाह वाले फरमाने लगे, नौजवान बैठे हुए, पूरे नौजवान हैं, फरमाते हैं कि मैं आपको अर्ज करूं, एक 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 माँ, एक माँ आई एक अल्लाह वालों के पास और आकर अर्ज करने लगी, क्या अजीब जुमला उस माँ ने कहा, हजरत कोई वजीफा सिखाओ, वही वजीफा बताओ जिस वजीफे के जरिए से मैं अपने बच्चों को माफ कर दूं, कुछ वजीफा सिखाओ कि जिस वजीफे के जरिए से मैं अपने बच्चों को क्या करूं, माफ कर दूं, मेरे बच्चों को कोई वजीफा सिखाइए। उस माँ ने उस माँ की जुमले को अल्लाह वाले सुनकर कहने लगे, अल्लाह ने तुझे माँ ही बनाया है रहमत, हाँ तुझे बनाया ही है अल्लाह ताला ने माफी के लिए, अपनी रहमतों के हिस्सों में से अल्लाह ने तुझे हिस्सा अदा फरमाया है और तू मुझसे वजीफा पूछ रही है। तो कहने लगे क्या हुआ, तो कहने लगे मेरे तीन बेटे, जरा गौर से सुने, मेरे तीन बेटे मेरे, एक बड़ा था, दरमियानी छोटा बेटा, और छोटा बेटा पेट में था तो मेरे शोहर इंतकाल हो गए। मैंने अपने बच्चों को जो है ना, मैंने 40 साल लोगों के घरों में बर्तने मांझ कर उनकी जरूरतें पूरा की, मैंने उनको खुश रखा, मैंने उनको कपड़े पहनवाए, मैंने सब जरूरतें पूरी की, मैं लोगों के घरों में जाकर काम करती, जब मैं बूढ़ी हो गई, मुझे चलना फिरना मुश्किल हो गया, मुझे इरकान आया, तो फरमाते हैं कि वो भी ऐसा इरकान कि जिसकी वजह से मेरा सारा जिस्म पर उसका असर पड़ा। मैंने अपने बच्चों को बुलाया, किसी अच्छे डॉक्टर के पास मुझे दिखाओ। बड़ा बेटा कहने लगा, मैं सुना रहा हूँ, देखिए मैं इसलिए अर्ज कर रहा हूँ कि आज ये दीन हमारे लिए कितना ज़रूरी है। वो छोटा वो बच्चे ने, बड़े बच्चे ने कहा, अम्मा जानती हो कि मैं कितनी मजबूरी के साथ ज़िंदगी गुजार रहा हूँ, मेरा गुजरान कैसे चल रहा है तू जानती है। दूसरे से पूछा, बेटा तू दिखा दे, तो उसने कहा, अम्मा अभी अभी संभला हूँ,
अभी अभी मेरा काम शुरू हुआ है। तो फरमाते हैं कि दूसरे ने कोई मजबूरी की बात अर्ज कर दी, छोटे पर बड़ी उम्मीद लगाई हुई थी कि कम से कम छोटा बच्चा तो बात सुनेगा, छोटे बच्चे को तो मैंने गोद से पाला, बाप का सहारा नहीं। तो ये जुमला छोटे बच्चे के सामने जब उन्होंने ये जुमला कहा तो छोटे बच्चे कहने लगा, अम्मा तेरी नज़र मेरे ऊपर ही है, मगर मेरे पास भी ऐसा कुछ नहीं है, कोई एक तबीब है, हकीम है, वो कुछ पाउडर वगैरह देगा, वो इस्तेमाल कर ले। तीनों बच्चों की बात को सुनकर कहा, बेटा तुम आराम से रहो, मुझे कोई तकलीफ नहीं है। तो खाब माँ उठ के चली गई और उठकर बिस्तर पर जाकर पड़ गई। इरफान बढ़ गया, मोहल्ले वालों की बातें मोहल्ले वालों ने देखा, बच्चों को बुलाया, डांटा, 40 साल ये माँ तुम्हारी खिदमत करती रही, आज इस हाल में पड़ी है कि इस माँ को कोई पूछने वाला नहीं है। गए माँ से माफ़ी मांगे, बच्चों ने माफ़ी मांगी, डॉक्टर के पास ले गए, इलाज कराया, माँ अच्छी हो गई, बच्चों के पास रहने लगी। मगर वो माँ, वो बूढ़ी औरत कहने लगी, बड़ा अजीब जुमला वो बूढ़ी औरत कहते कहते कहने लगी कि हजरत फरमाते हैं, मैंने बच्चों को माफ़ करना चाहा, दिल से भी माफ़ करना चाहा, मगर उनके ताने की बातें मुझे इतनी याद आती हैं जिसकी वजह से मेरा दिल रोता है। कहा मैंने जिंदगी में कभी मैंने कभी कमी नहीं की, मैंने जिंदगी भर अपनी, मैंने कभी अपने ईदों के मौके पर अपने कपड़े नहीं पहने, मैंने अपने बच्चों को कपड़े पहनाया, आज ये बच्चे मुझे पूछने वाले नहीं। काश अगर यही दीन होता, काश यही दीन होता। तो फरमाते हैं कि माँ के पैर पकड़ते हुए कहता, अल्लाहु अकबर, अम्मा उवैस जैसा बेटा आपके पास है, अम्मा मैं आपका आपकी खिदमत करूँगा, अम्मा मैं आपकी देखभाली करूँगा, अम्मा मैं आपकी ज़रूरतें पूरी करूँगा। मगर दीन नहीं होने की वजह से जितना आज माँ बाप जलील हुए, कोई और ज़माना इतना जलील नहीं हुए, इतना और जलील नहीं हुए होंगे। हाँ, मैं इसलिए आज कर रहा हूं मेरे मोहतरम अजीज दोस्तों, आज हमारी जिंदगियों के अंदर कहाँ है वो दीन? अल्लाहु अकबर, नौजवान बैठे हुए हैं, एहसास मर चुका है, माँ क्या चीज है, बाप क्या चीज है, माँ किसे कहते हैं, जो जिनके माँ नहीं है उनसे पूछो, जिसके बाप नहीं है उनसे पूछो कि बाप का सहारा क्या होता है, माँ का क्या सहारा होता है, उनसे पूछ कर देखो। आज दीन नहीं है तो एक दोस्त की कदर है, माँ की कदर नहीं है, एक दोस्त की कदर है, एक बाप की कदर नहीं है, एक दोस्त को मुस्कुरा कर बात करता है, कभी माँ को मुस्कुरा कर बात नहीं करता, एक बाप को एक दुनिया फरमाती है कि एक दोस्त को जो है मुस्कुरा कर बात करता है, कभी बाप के सामने खड़े होकर मुस्कुरा कर बात नहीं करता। हालांकि हदीस ये है कि कोई आदमी अपने बाप को मुस्कुरा कर देखे, अल्लाह हज का सवाब अता फरमाते हैं, और भी हज मबरूर का सवाब अता फरमाते हैं, इतना बड़ा अजर। क्योंकि नौजवान बैठे हुए हैं, ये सारी बातें मैं इसलिए अर्ज कर रहा हूं, जब अल्लाह के रास्ते में 4 महीने गए, अल्लाह के रास्ते में 40 दिन गए, एहसास हुआ बाप क्या है, एहसास हुआ माँ क्या है, एहसास हुआ बहन क्या चीज है, एहसास हुआ बीवी क्या चीज है, एहसास हुआ औलाद क्या चीज है, वरना तो आज मर चुके एक जानवर की तरह जिंदगी गुजार रहे हैं। घर भी कैसा जहन्नम बना पड़ा हुआ है, घरों के अंदर क्या है हालात, आज तो गैर भी हमारे घरों के माशरे को देख कर शर्मा लेते हैं और कहते हैं कि तुम्हारा दीन, तुम्हारा कुरान, तुम्हारे नबी की ऐसी जिंदगी, और तुम्हारी क्या जिंदगी है, तुम्हारी क्या जिंदगी है। हज़रत अब्दुर्रहमान इराकी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि हज़रत इमाम मालिक रहमतुल्लाह ताला अलैह, नौजवान है सुने मेरी बात को गौर से, इमाम मालिक रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हज़रत इमाम मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, मैं हज पर गया और हज ख़त्म हो गया तो मैं सोया हुआ था, किसी ने बातें कर रहे थे, ख्वाब देखा कि कुछ लोग बात कर रहे थे, कहने लगे सबका हज कबूल मगर एक आदमी का कबूल नहीं। अब दिखा रहे ख्वाब में इनके, हज़रत इमाम मालिक बिन दिनार समझे कि शायद मेरा हज कबूल नहीं होगा, उठे, उमरा किया, तवाफ किया, रो रहे थे, मुल्तज़म से चिमट के रोए, अल्लाह मेरी कोई गलती, मेरी कोई गुनाह से अल्लाह माफ़ कर दे, बहुत रोए, बहुत रोए,
बहुत रोए। फरमाते हैं कि फिर रात सोए, बड़े थके हुए थे, रात सोए तो किसी ने कहा मालिक तुम्हारा तो हज कबूल है, मगर एक बंदा आएगा जो सबसे पहले बैतुल्लाह में कदम रखेगा, उसकी जबान पर होगा लब्बैक अल्लाहुम्म लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हमद वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक, इसको पढ़ते हुए आएगा मगर उसका लब्बैक अल्लाह के पास कबूल नहीं, उसका आना अल्लाह को मंजूर नहीं, ना उसका फर्ज कबूल, ना उसका हज कबूल, ना उसका उमरा कबूल, ना उसका वाजिब कबूल, उसकी कोई अमल कबूल नहीं है अल्लाह के नजदीक। तो हज़रत इमाम मालिक जाग गए और खड़े हो गए दरवाजे के पास, कौन पहला बंदा आएगा? तो एक नौजवान अंदर दाखिल हुआ, हजरत ने हाथ पकड़ लिया, कहने लगे बेटा क्या नाम है? कहने लगे अब्दुल रहमान। कहां के? कहा इराक का रहने वाला हूं। बेटा क्या गुनाह हो गया जिसकी वजह से तेरा हज कबूल नहीं है? गर्दन नीची कर ली। बेटा शर्मा मत, बता कोई ना कोई हल अल्लाह ने रखा है, कोई ना कोई चीज तेरे सामने है, बता तो सही कि तेरे से क्या गलती, क्या कसूर हो गया? तो वो कहने लगा हजरत मुझे पूछो मत। कहने लगे बेटा तुझे पता है तेरा हज कबूल नहीं? कहने लगे 7 साल से सुन रहा हूं, 7 साल से आ रहा हूं बैतुल्लाह पर, मगर मेरा हज कबूल नहीं, मेरा कोई अमल कबूल नहीं, मेरे कानों ने ये सुना है। तो फरमाने लगे बेटा क्या गलती हो गई? बेटा इलाज तो, बेटा शर्मा मत। फरमाते बता तो सही, कोई हल तो निकलेगा? हजरत आप पूछ रहे हैं तो बता देता हूं। एक मर्तबा घर पर आया, माँ ने गुस्से में मुझे कुछ डांटा, मैं बड़े गुस्से में था, अपना हाथ उठाया जोर से माँ को मारा कि मेरी माँ की आंख बाहर निकल गई, मेरी माँ की आंख बाहर निकल गई। मैं घबरा गया, मैं दौड़ता हुआ बाहर आ गया, फिर गया नहीं। कहने लगे डर हो रहा था कि कैसे अपनी माँ को देखूं, क्या हाल होगा मेरी माँ का, पता नहीं जबान से क्या जुमले निकाल देगी। डर के मारे घर के अतराफ फिरता, मगर माँ की दहलीज से वापस आ जाता, कभी मिलने नहीं गया। कहाँ है तेरी माँ? वो भी हज पर आई है। कहाँ है? वो इराकों के इराकी के डेरों में बैठी हुई है। तो इमाम मालिक गए दौड़ते हुए हाथ पकड़कर लेकर गए, तो दरवाजे पर आए। इमाम मालिक ने कहा अम्मा, बेत फरमाते हैं कि मैं मिलने आया हूं, आपसे बात करनी है। तो फरमाने लगे इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने पर्दे में बात की, कहने लगे अम्मा कुरान पढ़ रही थी। बेटा कुरान पढ़ रही हूं, बाद में मुलाकात कर लूंगी। अम्मा थोड़ी देर का मसला है, मेरी बात सुन ले, मैं आपको दीन समझाना चाह रहा हूं। कहने लगे अम्मा बहुत मसला। बेटा इतना बड़ा क्या मसला आ गया? तो कहने लगे अम्मा आपका बेटा भी है? कहने लगे हाँ हाँ मेरा बेटा भी है। माँ कह रही है हाँ हाँ मेरा बेटा भी है, हाँ हाँ मेरा बेटा भी है। कहने लगे अम्मा आपने अपने बेटे को माफ नहीं किया? तो अम्मा कहने लगी बेटा मालिक कोई दिन ऐसा नहीं गुजरता ये माँ के दिल से ये आवाज ना निकलती हो कि बेटे को माफ कर दो। जब दिल कहता है माफ करने के लिए तो आंख दर्द करने लगती है, तो मुझे आंख के अंदर इतना दर्द होता है कि मैं खामोश हो जाती हूँ। आंख समझाती है कि देख तेरे बेटे ने इतना मारा और तू माफ करने में तुली हुई है। कहा मालिक काश तेरी वजह मेरा बेटा आ जाता। दरवाजे पे नजरें माँ की, आज क्या हाल है हमारे, क्या कौन सा आज हमारे पास दीन है कि जो माँ को हम अपने घर पे जा रहे हैं तो मुस्कुरा के देख रहे हो? आज तो कितना नौजवानों का मजमा बैठा हुआ है, गाली के अलावा माँ को बात नहीं करता, लोगों के सामने माँ को रुसवा करता है, रिश्तेदारों के सामने बाप को रुसवा करता है। क्यों? एहसास मर गया, एहसास मर गया, एहसास मर गया। इतना सुना अब्दुर्रहमान इराकी दौड़ते आ गए और आकर खत्मों में पड़ गए, कदमों में पढ़कर सामने आ गए और कदमों में पढ़कर हर इमाम फरमाते हैं कि अम्मा अम्मा माफ कर दे, देर लगा दी आने में, देर लगा दी आने में। माँ ने सीने से लगा लिया, माँ ने सीने से लगा लिया और लगा कर माँ ने क्या अजीब जुमला कहा मेरे मोहतरम अजीज दोस्तों, कहा बेटा इतनी देर लगा दी आने में। तो फरमाती है अम्मा मुझे माफ कर दे, बेटा मैंने माफ कर दिया। तो देखा हाथ नहीं था, पूछा बेटा तेरा हाथ कहाँ चला गया? अम्मा हाथ उठाने के बाद बड़ी शर्म महसूस हुई, चाकू से हाथ को भी काट लिया तब भी अल्लाह ने माफ नहीं किया, तब भी अल्लाह ने मुझे माफ नहीं किया। अल्लाह आज हमारे पास दीन नहीं है जिसकी वजह से आज हमें कदर भी नहीं है। क्या है हमारे बाप, क्या है हमारी माँ, क्या है हमारी बहनें, क्या है हमारे भाई, भाई भाई का चेहरा नहीं देख रहा है, क्या ये दीन हमारा?
भाई बहन के घर पर आने को बहुत समझता है क्या ये दीन हमारा? आज हमारे हालात, हमारी जिंदगियां आज की साल पर पड़ी हुई है। कहां पड़े हुए हैं आज हमारी जिंदगियां? अल्लाह के नबी सरकार है जो आलम सर, जब मैं दीन समझा रहा हूं ताकि हमारे अंदर जज्बे बने, हमारे अंदर जज्बे बने। मैं आपको दीन समझाना चाह रहा हूं, हमारे अंदर जज्बे बने। हमारे अंदर जज्बे तो बने। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के मुकर्रमा में आए, फातिहाना अंदाज से आए, सारा मक्का आपका, आपने बुतों को साफ किया, आपने बैतुल्लाह में नमाज अदा की, हजरत बिलाल खड़े होकर छत पर अजान दी और माशाल्लाह हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सारे लोग ईमान लाने लगे, फौज दर फौज ईमान में दाखिल होने लगे। रात हुई तो हुजूर ने, देखो मैं समझा रहा हूँ दीन, रात हुई अल्लाह के नबी सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह के नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बहन के घर जाना चाहता हूँ। देखिए कौन कह रहे, फरमा दिया अल्लाह के नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या फरमाया? मैं अपने बहन के घर जाना चाहता हूँ। हुजूर आपकी कोई बहन? आप तो एक ही बेटे थे। और फरमा दिया कहा नहीं, मेरी बहन एक है, चचाजाद बहन, उम्मे हानी। उम्मे हानी जो हदीस की किताबों में बहुत सारा नाम उनका आया हुआ है मेराज के रिवायतों के अंदर, हजरत उम्मे हानी। फरमाती कि उम्मे हानी के घर जाना चाहता हूँ। बहन के घर आए, ईमान नहीं लाई थी बहन, हजरत उम्मे हानी ईमान नहीं लाई थी। हजरत उम्मे हानी रजी अल्लाह फरमाते रजी अल्लाह तआला के घर आए, अल्लाह के नबी दरवाजे पर खड़े हो गए और आवाज दी तो फरमाती समझ गई कि हुजूर आए हैं। तो फरमाती कपड़ा हटाया तो देखा सामने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हैं। तो फरमाते लगे कि मेरा घर का हाल ऐसा था, मैं सुना रहा हूं बहन का घर का हाल, मेरा घर का हाल ऐसा था कि कोई चादर नहीं थी कि आज भाई आया है तो चादर पर बिठाऊं। ऐसी चादर थी जिस पर टेबल लगे हुए थे वो बिछाई हुई थी। मैंने शर्म से कहा भैया आकर बैठ जाओ, तो आए हुजूर वो चार पाई पर हुजूर बैठ गए जिस पर पेवन वाली चादर बिछी हुई थी। अल्लाह के नबी बैठ गए और बैठ कर, देखो मैं आपको समझा रहा हूँ, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ गए। उम्मे हानी से फरमाया उम्मे हानी मुझे बड़ी भूख लगी है। क्या कह रहे हुजूर? अरे बहन के घर जाकर क्या कह रहे? अरे कभी हमारा ऐसा मौका आया हमारे घरों में? हम जा रहे हैं, हमारे दिलों में अगराज है, हम जा रहे हैं, हमारे दिलों के अंदर पता नहीं क्या क्या बातें हैं। दीन देखो कितना प्यारा है। हुजूर बेटे बहन बड़ी भूख लगी है, रोटी है? तो शर्म से कहने लगे तीन दिन से चूल्हा नहीं जला। बहन के घर का हाल कह लगे तीन दिन से मेरे घर में चूल्हा नहीं जला। तो मैं लगे फरमाते तीन दिन की सूखी रोटी पड़ी हुई है। हुजूर ने कहा ला वही दो। फरमाते पूरी सीरत में हुजूर ने बासी नहीं खाया, वो लुकमा बहन के घर पर खाया। कभी जिंदगी में हुजूर ने बासी खाना नहीं खाया। फरमाते अल्लाह के नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या अजीब जुमला इरशाद फरमाया। फरमा लगे बहन, फरमाती वो रोटी दे दो मुझे। वो रोटी दिया तो अल्लाह के नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस रोटी को हाथ में पकड़ कर फरमाया सालन है। तो कहने लगे चूल्हा नहीं जला तो सालन कहां से आएगा? तो फरमाते कि सिरका है। कहने लगे सिरका भी ना मिला तो फरमाते पानी दे दो। पानी लिया, उसमें टुकड़े डुबाए और हुजूर खा रहे थे। बहन मंजर देख रही थी, दिल पसीना हो गया था बहन का कि सूखी रोटी भाई को दी हूं और पानी के साथ मेरा भाई आज घर पर आया है, पानी के साथ खा रहा है। हुजूर ने चेहरा पलट लिया और हुजूर ने कहा बहन जिंदगी में इतने मजे का खाना नहीं खाया, मेरे जिंदगी में इतने मजे का खाना नहीं खाया। अल्लाह अकबर, क्या प्यारी, क्या प्यारा दीन। अल्लाह अकबर, आ गई हुजूर के सामने, कहा भाई मुझे भी कलमा पढ़ा दो। अल्लाह अकबर, भाई मुझे भी कलमा पढ़ा दो। हुजूर ने कलमा पढ़ाया, ईमान में दाखिल हो गई। हुकूक समझाए, हुकूक समझाए, आज हमारी जिंदगी से सारे अखलाक भी निकल गए, हमारी जिंदगी से अखलाक भी निकल गए, हमारी जिंदगियों से इबादत निकल गई, हमारी जिंदगियों से ईमान वाली हलावत, ईमान वाला मजा निकल गया। क्या प्यारा दीन अल्लाह के नबी लेकर आए।
क्या प्यारी माशिरत लेकर आए अल्लाह के नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज हमारे पास क्या है, हमारे अंदर एहसास मर गए। एक गैर मुस्लिम ने कहा मैं एक वाकिए से मेरी जिंदगी बदल गई। गैर मुस्लिम ने कहा एक वाकिए से मेरी जिंदगी बदल गई। उसने कहा अरे सारा कुरान सामने है, हुजूर की सारी जिंदगी हमारे सामने है, फिर भी हम नहीं बदले। एक गैर कहता है कि एक जिंदगी बदल गई, वो कौन सा वाकिया? कहा ये बाप बच्चे को ढूंढते ढूंढते गया और रास्ते में देखा कि अल्लाह के नबी फरमाते की मुलाकात हो गई। हुजूर मेरा बेटा गुम हो गया, ये हुलिया है, ये लिबास है, ये सारी चीजें हैं। अल्लाह के नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कहते हैं कि अल्लाह ताला फरमा मदद फरमाएगा। एक सहाबा ने कहा वो बच्चा खेल रहा है बच्चों के साथ, फरमाते खजूर के बाग में, तो वो बच्चे के बाप दौड़ने लगा तो हुजूर ने बुलाया अरे कहां जा रहे हो? फरमाते कि जब जाओगे ना आराम से जाओ और जाकर वहां बेटा ना कहना, नाम से पुकारना। वो बाप कहने लगा अरे बाप हूं, तीन दिन से गुम हो गया बच्चा, बेटा ना कहूं तो क्या कहूं? हुजूर ने कहा नाम लेकर पुकारना, क्योंकि वो खेलने वालों में यतीम बच्चे भी होंगे, खेलने वालों में वो यतीम बच्चे भी होंगे। अल्लाह अकबर, क्या पाकीज़ा दीन अल्लाह के नबी के जरिए से हमें मिला, मगर वो कहां है हमारी जिंदगियों के अंदर दीन? इसलिए कहते हैं निकलो अल्लाह के रास्ते में ताकि हमारा यानी जो एहसास मरा है हमारी जिंदगी के अंदर एहसास आ जाए, हमारी जिंदगी में ईमान मजबूती के साथ बन जाए, हमारी जिंदगी के अंदर आमाल वाली जिंदगी आ जाए, हमारे अंदर इबादत आ जाए, हमारे अंदर इल्म वाला जज्बा आ जाए, हमारे अंदर अच्छे फरमाते अल्लाह का ध्यान वाला नसीब हो जाए, हमारे अंदर जो है अच्छे अखलाक आ जाए, जैसे सहाबा के अखलाक थे, जैसे अल्लाह के नबी के अखलाक थे, ऐसे हमारी जिंदगी के वो सारे अखलाक आ जाए जैसे हुजूर ने अपनी जिंदगी को। अरे मैं आपको एक वाकया सुनाकर अपनी बात खत्म करता हूं ताकि आपके अंदर एहसास हो और आप इरादा और नियतें करें। हुजूर की एक बहन थी, वो बहन जो रजाई बहन हजरत शीमा रजी अल्लाह तआला, हजरत शीमा हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहन, हालांकि हुजूर के जब हुजूर मक्के से निकलकर जब उनके कबीले आए थे बड़ी खिदमत की थी ये बहन ने, आपको गोद में उठाया था, आपको लोरियां दिया करती थी और बड़ी फख्र किया करती थी कि फरमाते हैं कि ये मेरा भाई है, इससे खूबसूरत कोई नहीं है। और फरमाया करते थे जब मैं मेरे भाई को अपने गोद में डाल लेती तो मैं भी उनके चेहरे को देखती, मेरी बकरियाँ भी मेरे भाई के चेहरे को देखती, और बड़ा बड़ी मोहब्बत। मगर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का आ गए, फिर उसके बाद मुलाकात नहीं हुई, हुजूर मदीना मुनव्वरा चले गए। एक सफर खैबर का था, उस सफर के अंदर अल्लाह के नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए तो चंद ऊंट और बकरियां थी, तो सहाबा ऊंट और बकरियों को लेकर आ गए, तो सहाबा इकराम के वो जो कबीला था वो कबीले के लोगों को पता चला कि मदीने वाले आए हैं, उनकी बकरियां उनके ऊंट मदीने वालों के पास है तो जाकर लेकर आना। तो लोग घबरा गए कैसे जाए उनके पास, अल्लाह वो तो मदीने वाले हैं। तो उसमें से एक ने कहा, फरमाते हैं कि वो तो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है। हजरत शीमा वो कबीले में थी तो उनके कान में आवाज पड़ी, 80 साल की उम्र, कितने साल की उम्र? अरे कितने साल की उम्र? 80 साल की उम्र, 80 साल की उम्र, कान में आवाज पड़ी तो कहने लगे वो तो मेरा भाई है। तो कहने लगे आपका भाई, हालांकि रजाई भाई, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन में दूध पिलाने के लिए भेजा गया था वो कबीले को ताकि वहां की फसाहत और बलागत, वहां की जबान सीख कर आए, मक्के की जबान वहां के अंदर की वहां की जबान ना आए, तो इस तरीके से वहां पर भेजा था। चंद दिन आपने चंद साल गुजारे थे, उसके बाद आप आ गए, फिर एक मुद्दत गुजर गई और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी जमाना था, आखिरी जमाना। और फरमाते हैं शीमा के दिन नहीं, मैं अपने भाई के पास जाऊंगी, बकरियां लेकर आऊंगी। लोगों ने कहा अरे तुम जा रही हो अपने भाई के पास, पहचानेंगे तुम्हें? वो तो हलीमा ने लिया था, वो भी खिदमत के लिए लिया था, कुछ उनको वजीफा मिल जाए उस लिए लिया था, वो कहां से पहचानेंगे? नहीं मैं जाकर आऊंगी। अपनी 70 सहेलियों को लेकर अल्लाह के नबी की खिदमत में आई। सहाबा इकराम आए, पूछ रहे कि कौन हो? कहने लगे जाकर कहो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहन आई है। कौन बहन का? शीमा नाम कहना। हुजूर के पास गए, अल्लाह के नबी आपकी बहन आ रही है हजरत शीमा। तो इतने में सारी औरतें एक जगह जमा हो गई, हजरत शीमा ऊंट बांध कर अंदर दाखिल हुई खीमे में, अल्लाह के नबी खड़े हुए थे, हुजूर पर नजर पड़ी, हुजूर की हजरत शीमा पर नजर पड़ी। तो हजरत शीमा जैसे आए, मैं आपको दीन समझा
समझाना चाह रहा हूँ, मैं ये दावत और तबलीग आपको समझाना चाह रहा हूँ। अल्लाह के नबी सरकार दो आलम सल्लम के जिस्म पर जो चादर थी ना, आपने उस चादर को निकाला और आपने उस चादर को जमीन पर बिछाया, कहा बहन आ जाओ इस पर बैठो, ये दीन का बहन आओ इस पर बैठो। हुजूर ने जब बहन को बिठाया और कहने लगे, फरमाते हैं कि मैं आपको अर्ज कर रहा हूँ, फरमाते हुजूर ने बड़ा गिला किया, कहा शीमा, कहा तुमने कभी मुझे याद किया? तो हजरत शीमा ने अपना कपड़ा हटाया और अपनी अपनी जो है ना कोहनी दिखाई और अपना अंगूठा दिखाया, उस पे दांत बैठे हुए थे, कहा भाई बचपन में कतरा था वो निशान आज भी मौजूद है, ये बहन ऐसी है कि मैंने पूरी जिंदगी कोई रात और कोई दिन ऐसा ना हो ये निशान को देखकर मोहम्मद रसूलुल्लाह को याद ना किया हो। अल्लाहु अकबर, ये रिश्ते होते हैं जहां इस्लाम ने सिखाया उल्फत मोहब्बत चाहत सिखाई, मगर आज कहां है? आज हमारी जिंदगी जानवरों की ऐसी बनी पड़ी हुई, एहसास मर चुके हुए हैं, चेहरे को चेहरा नहीं नजर आता, एक दूसरे के दामन पर कीचड़ उछालने में हम लगे हुए। आज देखो दीन क्या पाकीज़ा दीन अल्लाह ने हमें दिया। हुजूर कह रहे कोई दिन ऐसा नहीं गुजरा, बहन कह रही है कि उसे याद ना किया, हुजूर की आंख से आंसू टपक पड़े, आपकी दाढ़ी तर हो गई, कहा बहन मैंने हक अदा नहीं कर सका। अल्लाह अकबर, इमामुल अंबिया अल्लाह के नबी ने फरमाया अज़वाज से उम्मे सलमा थी, कहा उम्मे सलमा बहन आई है, थोड़े अच्छे खाने बनवाओ, अच्छे लिबास दो मेरी बहन को। अल्लाह इतना इकराम, अल्लाह हुजूर बैठे थे, कहा भाई मैं अपने कबीले से आई, आपके पास में हमारी बकरियां हैं ऊंट हैं। उन्होंने मेरे कबीले वालों ने कहा कहाँ से पहचानेंगे? मैंने कहा मेरे भाई मुझे पहचान लेंगे। कहा तो हुजूर ने कहा तुम्हारी है, तुम्हारे कबीले के हैं बहन? ओ मेरे सहाबा ये सारी बकरियां दे दो। ये हुजूर मशवरा किया करते थे, मगर हुजूर ने मशवरा नहीं किया, आपने कहा ये सारी बकरियां दे दो, ये सारे ऊंट दे दो। सारी बकरियां सारे ऊंट दे दिए। अल्लाह के नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बहन, फरमाते और क्या खिदमत? कहा बस मैं अब जाना चाहती हूँ। तो कहने लगे बहन रुको कैसे चले जाओगे? फरमाते नहीं नहीं तुम रुको, फरमाते हैं कि मेरी उम्मत को भी दिखाना है ये एक भाई अपनी बहन की खिदमत कैसे करता है। अल्लाह अकबर, ये दीन। अल्लाह के नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बहन और रुक जाओ। तो कहने लगे नहीं मैं जाना चाहती हूँ। बहन क्या चाहिए? हुजूर पूछ रहे हैं बहन क्या चाहिए? आज बहन दरवाजे पर आती है तो भाई क्या सोचता है? अल्लाहु अकबर, ये सोचता है आज क्या लेकर आई है, आज क्या बहाना लेकर आई। हुजूर पूछ रहे, हुजूर ने अपने ऊँटे खड़े थे, आपके वो उमदा ऊँटे जिस पर आप सवार होते थे, जिस ऊँटों पर वही उतरा करती थी। हुजूर ने फरमाया बहन जिस ऊँट पर तेरा इशारा होगा वो ऊँट तेरा होगा, जिस पर तेरा इशारा होगा वो ऊँट तेरा होगा। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। मैं अर्ज कर रहा हूँ मैं मर चुके एहसास, फरमाते हैं कि कितने ताने घरों में खाकर राहत के लिए एक दिन भाई के घर पर आती है तो उसे खुशियां नहीं मिलती कि काश कोई भाई इस्तकबाल में खड़ा हो कि मेरी बहन आई है, मैं उसे लुकमा अपने हाथों से खिलाऊं, मेरी माँ इसे खिलाया करती थी, मेरा बाप कर्जा लेकर इसके अरमानों को पूरा करता था। आज जानवर बने पड़े हुए हैं, क्यों दीन नहीं है हमारी जिंदगियों में? हुजूर ने कहा बहन ये ऊंटों में से जो ऊंट तेरा। अल्लाह अकबर, अल्लाह के नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा एक ऊंट आया सामने बैठा, सहाबा कजावा बनाने लगे ऊपर बैठने के लिए, लकड़ी का कजावा बनाने लगे, दौड़ते हुए आ गए सहाबा बना रहे थे, हुजूर आ गए, हटो हटो मेरी बहन का कजावा मुझे बनाने दो। इमामुल अंबिया, आपने अपने हाथों से कजावा बनवाया, अज़वाज से तोहफे में मेरी बहन को जो है समझे दो। इतना दिया, हजरत शीमा कहती है मैं पलट कर देखी तो मुझे बाहर चीजें नजर, यानी उधर की जमीन नजर नहीं आ रही थी, इतना ऊंट पे लादा था मेरे भाई ने मुझे।
और हुजूर ने बिठाया और बिठा कर जो है ना ऊँटनी में बिठाया और बिठा कर जब आपने ऊँट को बिठाया तो बहन कहने लगी अब मैं चली जाती हूँ, आप जाइए खीमे के अंदर। तो हुजूर ने फरमाया नहीं बहन, फरमाती कि मैं चंद कदम चलूंगा। तो बहन कहने लगी आप नबी हैं मैं उम्मती हूँ, रिश्ता अलग है, यहाँ तो उम्मती हूँ आपकी और आप नबी हैं। फरमाती गुस्ताखी हो जाएगी, नहीं बहन चंद कदम चलूंगा ताकि मेरी उम्मत समझ सके कि एक बहन का भाई पर क्या हक होता है। अल्लाह अकबर, इतना तक मुहद्दिसों ने लिखा है आपने ऊंट की लगाम पकड़ी, आपके पैरों में जूते नहीं थे, आपके पैरों में, आप 3 किलोमीटर तक अपनी बहन को लेकर गए। रो रही थी बहन, यहाँ छोड़ दो, इतना क्यों कर रहे हो। हुजूर कह रहे नहीं खिदमत कर रहे थे। जब कबीले की तरफ रुख बढ़ने लगा तो हुजूर ने फरमाया बहन और रुक जाती तो कह रहे कबीले जाऊंगी फिर मिलने मदीने आऊंगी। हुजूर की गर्दन झुक गई, कहा बहन पता नहीं जब आओगी तो मेरी खबर पर से गुजरोगी, जब आओगी तो तुम मेरी खबर पर से गुजरोगी। इतना जुमला कहा ना, इतना रोई है हजरत अल्लाहु अकबर। हुजूर अपने खिमे की तरफ रुख करके रो रहे, ये कबीले की तरफ रुख करके रो रही है। अल्लाहु अकबर, ये हक अदा किया हुजूर ने, ये हक अदा किया हुजूर ने, ये असल दीन है मेरे मोहतरम अजीज दोस्तों, ये असल दीन है। इस दीन को सीखने के लिए कहा जाता है अल्लाह के रास्ते में निकलो ताकि हमारे अंदर सारे आमाल जिंदा हो जाए, हमारे अखलाक अच्छे हो जाए। इसे सीखना नहीं सीखना बोलो भाई, अरे बोलो सीखना नहीं सीखना, सीखेंगे इंशाअल्लाह। कौन कौन हाथ उठाओ जरा सीखेंगे, माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। इसी सीखने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह 3-3 दिन अल्लाह के रास्ते में गए, अल्लाह कबूल फरमाए, अल्लाह आपकी मेहनतों को कबूल फरमाए। उम्मत जहन्नम से बचेगी, एहसास आएगा उम्मत के अंदर, दीन का शौक पैदा होगा, अमल वाली जिंदगी होगी, अमाल वाला शौक पैदा होगा, जन्नत का शौक पैदा होगा, जहन्नम का खौफ आएगा, तकवे वाली जिंदगी आएगी। इसके लिए कहते हैं अल्लाह के रास्ते में निकलो ताकि सारे सिफात जो सहाबा ने अल्लाह के रास्ते में निकल कर हुजूर के जरिए से सीखा था वो हमारी जिंदगी के अंदर जिंदा हो जाए। इसके लिए अल्लाह के रास्ते में निकाला जाता है, सब निकलेंगे ना इंशाअल्लाह। इसके लिए जुलाई 22-23 ये महीना नहीं है, जून का महीना है, जुलाई 22-23 से अल्हम्दुलिल्लाह पूरे जिले से अल्लाह के रास्ते में जमाते जा रही है। इसमें से खड़े होकर बताए इंशाअल्लाह 1.5 महीने के बाद ईद की, बकरीद के बाद, बकरीद के 10 दिन के बाद जो है 22-23 को कौन कौन अल्लाह के रास्ते में निकलेंगे। जरा खड़े हो जाए, जरा जल्दी जल्दी खड़े हो जाए, खड़े हो जाए, जरा खड़े हो जाए, जल्दी जल्दी खड़े हो जाए, माशाल्लाह, जरा ऐसे ही खड़े हो जाओ, ऐसे ही खड़े हो जाओ, माशाल्लाह। अल्लाह ताला कबूल फरमाए, अल्लाह कबूल फरमाए। एक एक फर्द के पास जाकर ये सारी बातों को समझाना है, एहसास उम्मत के एक एक फर्द को दिलाना है। इसके लिए जरा साथी जल्दी जल्दी हिम्मत करें, जल्दी जल्दी हिम्मत करें, जरा खड़े हो जाए, इंशाल्लाह नाम बाद में लिखे जाएंगे। और 1.5 महीने के बाद निकलना है, 1.5 महीने के बाद निकलना है। हर साथी इरादा करें, जिनके 3 दिन लग चुके हैं वो 40-40 दिन के लिए इरादा करें, 4-4 महीने 40-40 दिन के लिए इरादा करें। मेरे दोस्तों जल्दी हिम्मत करके देखो, माशाल्लाह 70 जमातें निकलने वाली है पूरे जिले से, मुरबागढ़ से भी 10-12 जमातें अल्लाह के रास्ते में निकल जाए ये बैठने वाला मजमा। जल्दी हिम्मत और इरादा करें, जरा जल्दी जल्दी करो, जरा 1.5 महीना है, तरतीब बनाए, अपनी तरतीब बनाकर निकलने की फिक्रें करें, जल्दी जल्दी खड़े हो जाए माशाल्लाह। हर पुराना साथी खड़े हो जाए, हर पुराना साथी खड़े हो जाए, हर मस्जिद के जिम्मेदार किस्म के साथी खड़े हो जाए, जरा हिम्मत करो, जरा हिम्मत करो, जल्दी जल्दी खड़े हो जाओ, मक्का वाले खड़े हो जाओ, फरमाते हैदर सफदर वाले खड़े हो जाए, माशाल्लाह 25-25, 35-35 साथी अल्लाह के रास्ते में जमातों में जा रहे हैं। अल्लाह इनकी मेहनतों को कबूल फरमाए, अल्लाह इनके जान में, माल में, इज्जत में, आबरू में अल्लाह तबारक व तआला बरकत अता फरमाए। साथी और जरा हिम्मत करो, जरा जल्दी जल्दी हिम्मत करो भाई अनवारे, फरमाते मक्का वाले करो, मदीना वाले करो, और इमाम आजम वाले करें, और इसी तरीके से भाई जितने मसाजे उस्मान गनी है, अबू बकर है, हैदर सफदर है, शामीर मोहल्ला है, माशाल्लाह सब साथी इरादा करो भाई। इसमें से कोई ऐसा साथी ना हो जिसकी तरतीब ना बने, सारे मजमे की तरतीब बन जाए। कुड़मुल्ले वाले भी खड़े हो जाओ भाई, कुड़मुल्ले वाले हैं, औनी वाले हैं, बैपल्ली जोन वाले हैं, जरा जल्दी जल्दी हिम्मत करें, जरा माशाल्लाह हिम्मत करें, जरा जल्दी जल्दी
जरा जल्दी करें, इंशाल्लाह नमाज भी खड़ी हो जाएगी। और ये पीछे कोई चार पांच आदमी मोबाइल लेकर चले जाओ, थोड़ा सा लाइट की रोशनी डाल लो, ये सब की तरतीब बन जाए। जरा पीछे चलो सब साथी, जरा साथी चलो भाई, जरा बैठो, जाओ एक एक दूसरे को उठा के भी लेकर चलो। ओहो सादिक सादिक, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, खड़े हो जाओ माशाल्लाह। आप खड़े हो जाओगे पूरा हैदर सफदर मोहल्ला खड़ा हो जाएगा इंशाल्लाह। हिम्मत कर लो जरा जल्दी से, चलो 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 सादिक, चलो बैठ कर तरतीब बनाओ, पूरे जमातों की तरतीब बनाओ माशाल्लाह। चलो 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 तरतीब बनाए, चलो चलो और भी खड़ा ना है, और भी खड़ेंगे इंशाल्लाह। भाई साथी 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 थोड़ा सा, चलो भाई चलो माशाल्लाह, चलो बेटा चलो अबूजर, चले जाओ बेटा, अभी सोच रहे हो जमात में है माशाल्लाह, बैठो जमात में है तो बैठो। क्या तीन दिन की जमात में है? छिल्ले की जमात में माशाल्लाह। चलो भाई अल्लाह के रास्ते में निकलने की सारी तरतीब बन जाए। भाई जरा इधर इधर साथी इधर आ जाओ, जरा करीब आ जाओ भाई, जरा साथी करीब आ जाओ, पांच मिनट के लिए आ जाओ भाई, जरा साथी करीब करीब आ जाओ भाई, हमारे मुनव्वर भी चले जाओ हमारे हमारे भाई, चलो चलो साथी चलो माशाल्लाह। भाई इसमें से किसका किसका, अच्छा भाई ये जमाते वाले को जरा हाथ उठाओ, जमात वाले ये सारे जमात वाले उठो इधर तरफ कोने में चलो। अच्छा ये मुरबागल के तीन दिन के ही साथिया इसमें, जरा तीन दिन के मुरबागल के कौन कौन है हाथ उठाओ, ये पूरे मुरबागल के ही छोड़ा लो, हाथ छोड़ा लो, हाथ छोड़ा लो। अच्छा भाई साथी बैठ जाओ थोड़ा सा, भाई आपको चलना है, आपको जो चलना है वो डेढ़ महीने के बाद बकरीद के बाद 22-23 जुलाई को चलना है। भाई तीन दिन गए कुछ एहसास हुआ, सूरह फातिहा सही हुई, कलमा सही हुआ, नमाज सीखे, नमाज के शराइत, वजू करना सीखे, वसूल के सारी चीजें सीखे। भाई सीखना नहीं सीखना बोलो, अरे सीखना नहीं सीखना, उसके लिए हिम्मत करो भाई 40-40 दिन के लिए। अब इसमें से बोलो कौन तैयार है, जरा खड़े हो जाओ। तीन दिन लगाने आए थे इंशाल्लाह, जुलाई जुलाई 22-23 से इंशाल्लाह हमें चिल्ला लगाती, जरा खड़े हो जाओ। ओ और जरा, अच्छा इसमें किसका किसका साल का चिल्ला लग गया, जरा हाथ उठाओ, किसका किसका होगा नहीं साल तुम्हारा, हो गया नहीं लगा लेकर आए सो जी। और किसका किसका है, और किसका किसका, और किसका किसका, अरे कुड़मुल्ले वाले का ही, जरा हाथ उठाओ कुड़मुल्ले वाले, पूरे लगा लगा की सबके लग गए, बाहर बाहर गए हुए साथी माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। अब दूसरी बात यह है कि माशाल्लाह अल्लाह के रास्ते में निकले, ये तीन दिन निकले 40 दिन नहीं करते, हाँ कौन कौन करती जरा बोलो, अपनावे भाई अपनावे करना सो, डेढ़ महीने के बाद करना सो। काई हैदर सफदर की जमात है, हाँ कौन कौन, फिर खड़े हो जाओ लला, खड़े हो जाओ, डेढ़ महीने के बाद जाते कहते खड़े हो जाओ, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, खड़े हो जाओ बेटा, खड़े हो जाओ, नियत कर लो बेटा 40 दिन, पांच हफ्ते देखते देखते गुजर जाती। खड़े हो जाओ भाई माशाल्लाह, नौजवान साथी खड़े हो जाओ, इरादे करो इंशाल्लाह, उठो इधर साथी उठो, खड़ा एक भाई उठो, अफनान उठो, नियत करो इंशाल्लाह, नहीं भाई करो, डेढ़ महीने के बाद निकलना है, जमातें पूरी बन जाएगी आपकी, खड़ो बेटा, तीन दिन गए 40 दिन के वास्ते, कर लो बेटा, करो हिम्मत करो, बिस्मिल्लाह करो जल्दी जल्दी, बिस्मिल्लाह करो, तुम्हारा चिल्ला लग गया नहीं, 4 महीने लगे माशाल्लाह, 4 महीने लगे मौली साहब के, 4 महीने लगे माशाल्लाह, कर लो बेटा माशाल्लाह, उठो उठो जरा जल्दी जल्दी हिम्मत कर लो भाई।
सदर भाई जरा पीछे चले जाओ आप, हैदर सफदर का हल्का लगा हुआ है उस हल्के में चले जाए। ईशा के बाद क्या अमल है? नहीं एक काम कर लो, इतना बड़ा मजमा आया हुआ है, कुछ मुकामी काम की एक 10-15 मिनट बात हो जाए, फिर दुआ हो जाए, फिर काम हो जाए। अच्छा भाई ये तमाम साथियों से एक ऐलान है कि भाई तमाम साथी जो है ईशा के बाद बैठे, एक 10-10 मिनट मुकामी काम के एतबार से बात होगी, अल्लाह के रास्ते में निकली मुकाम में जाकर क्या काम करना उसका मुजाकरा होगा, फिर दुआ होगी और तमाम साथियों के लिए खाने का निज़ाम किया गया है, सब करेंगे इंशाल्लाह फिर उसके बाद। हाँ ठीक है। वज़ू से फारिग हो।